प्रॉब्लम नहीं है अभी हाल फिलहाल। कूद सकते हो, बैठ सकते हो? हाँ बिल्कुल। हाँ। तो ये बताइए आप कहाँ से? इटावा से। इटावा से। तो जैसे हमारे पास आए थे पहले, आपको कहाँ का तकलीफ थी? मुझे बैक में कमर पे थी और बैक में थी सर्वाइकल वगैरह जैसी, और ये पैर बंद था। बंद था ये? हाँ। एक में साइड का भी था। हाँ हाँ। L45 S1 नहीं था। हाँ बैठ भी नहीं पाते थे और चल भी नहीं पाते थे। मतलब कमर अकड़ सी जाती थी, साइड के नर्व जो इतनी अकड़ जाती थी कि आप टेढ़े या फिर आप ट्रीटमेंट हमारा लिया? ट्रीटमेंट दिया है। और तुम ये बता रहे थे कि मेरे सांस लेने में दर्द आती है। हाँ यहाँ पे छींकने में भी आता था और खांसने में आता है। अब छींके और खांस के देखना। अभी इतना नहीं है, मतलब सांस लेने में देखना। सांस भी ढंग से ले पा रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। और चल करके देखना थोड़ा सा। चलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी हाल फिलहाल। कूद सकते हो, बैठ सकते हो? हाँ बिल्कुल। अब ऐसा तो नहीं है, अब एक चीज ऐसा तो नहीं है काम करने में डर लगता हो? अब नहीं, काम करने में इतना डर नहीं लगता जितना पहले था। अच्छा ये बताइए आप क्या करती हैं? मैं मोबाइल रिपेयरिंग का काम। मोबाइल रिपेयरिंग का, सही कह रहे हैं आप। अच्छा थोड़ा सा ये बताइए, हमने किसी चीज़ पर कोई रोक टोक लगाई है आपकी? जी नहीं। पहले कुछ डॉक्टरों ने लगा रखी? पहले डॉक्टरों ने उकरू बैठने के लिए और सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने के लिए मना कर रखा था, वेट लिफ्टिंग वगैरह के लिए। और नमने के लिए मैंने कर रखा होगा। हाँ हाँ। तो हमने तो कोई मना नहीं किया। नहीं, आपने कोई मना नहीं। अच्छा हाँ। और दूसरी बात ये है कि मैंने ये बोल दिया कि मूंछों पे अब ताव रहनी चाहिए तुम्हारे, ठीक है, बढ़िया सी। बिल्कुल, और क्या यही होना चाहिए। और आप अपने जैसे नौजवानों के लिए क्या मैसेज देंगे? मैं यही मैसेज दूंगा, आप यहाँ पे आइए, बहुत अच्छा ट्रीटमेंट मिलता है यहाँ पे। 1-2 बार में ही आपको रिलीफ समझ में आ जाएगा, बढ़िया जगह है। और एक चीज़, 2 बार जब आपने ट्रीटमेंट लिया फिर आप एक और जन को पेशेंट लेकर आए? हाँ जी हाँ जी, वो मेरे भैया, खुद के भैया जी हैं। हाँ हाँ, उनको भी लेके आए। उनका ट्रीटमेंट अभी चल रहा है? बहुत, हाँ उनका ट्रीटमेंट चल रहा है। उनको प्रॉब्लम दूसरी है। थोड़ा सा एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगा बीच में रोक के, जैसे आपने हमें पेमेंट कर दिया, मतलब जैसे आती करा मान के चलिए। हाँ। क्या हमारे ट्रीटमेंट देने के बाद में ये फर्क आया कि हम ट्रीटमेंट में कोई नहीं देंगे, या मतलब ये ऐसा हो कि हमें कोई फर्क आया हो, या हमारे चेहरे पे कोई फर्क हुआ, या हमने कोई ट्रीटमेंट में कमी करी हो, ऐसा तो नहीं? ऐसा कुछ नहीं है ना, क्योंकि आपसे पूछ के ही करते हैं। और हम 2 डॉक्टर्स हैं, दोनों एक दूसरे को ले लेते हैं। जो कुछ आप मतलब पूछ के ही करते हैं, ये तो बात हमारी समझ में नहीं आया उन्हें दे देते हैं, और उनकी समझ में नहीं तो हम। हाँ जी हाँ जी, तो हम ठीक ही कर देते हैं। आप खुश रहें, अच्छे रहें और स्वस्थ रहें, अपने जो काम करना चाहें वो करें, कोई रोक टोक नहीं है। हम फिर भी ये कह देते हैं अगर कोई परेशानी आ जाती है तो उसके लिए हाँ, मैं कहीं भी अब तो जैसे कि आपको बुखार आएगा तो आपको पता है कि दवा यहाँ से लेनी है। ऐसे अगर कोई हल्का फुल्का हो जाता तो आप आ जाओ, उसमें क्या है। ठीक है, तो ये तो देखो आपके इलाज की सब काम करो। हाँ इलाज का तो ठीक है सर। और किसी को बीमार भी नहीं होने दोगे आप? ऑपरेशन तो बोला नहीं है किसी ने तुम्हारा? नहीं, ऑपरेशन बोला था तो मैंने मना कर दिया था। बहुत बढ़िया, बहुत खुश रहो, ठीक है।